हेलो। अभी रिसेंटली न्यूज़ में आया है कि कोल्ड ड्रिफ्ट कोल्ड सिरप खा के काफ़ी बच्चों का डेथ हुआ है। हेलो। मेरा नाम डॉक्टर विद्युत रोई है और मैं असम के एक गवर्नमेंट सेटअप में डॉक्टर हूँ। ये जो सीज़न चेंज हो रहा है, अभी ऑटम है, फिर विंटर आ रहा है, जब से दुर्गा पूजा स्टार्ट हुआ है, चेंज हो गया है इक्विनॉक्स के बाद। तो अभी हवा बदल रहा है, ठंडा आ रहा है, मौसम चेंज हो रहा है, वायरल फीवर, वायरल कोल्ड हो रहा है, बच्चों को खांसी सर्दी हो रहा है, बुखार आ रहा है। दिस इज़ वेरी कॉमन, हर साल होता है, बच्चे बूढ़े सभी एज ग्रुप को कहीं ना कहीं अफेक्ट करता है। हमारा बॉडी इसके लिए तैयार होता है, हमारा बॉडी इसे फाइट कर सकता है। इसके लिए आज खांसी हुआ हल्का हल्का, सुबह उठे गला में खरोच हो रहा है, खांसी हो रहा है, हल्का सा टेम्परेचर है, इसलिए फटाक से जाके कोई भी फार्मेसी से ओवर द काउंटर पैरासीटामॉल या ओवर द काउंटर कोई भी कफ सिरप, कोई भी एनी कफ सिरप मत खाना है, ज़रूरत नहीं है। हमारा बॉडी केपेबल है ये सब सीजनल वेरिएशन को फाइट करने के लिए। हम इसी नेचर में रहते हैं, तो हमें इस नेचर के साथ एडजस्टमेंट करके चलना हमारे बॉडी को इनेट बाय बर्थ आता है। तो फटाक से दवाई नहीं खाना है, और डोज बहुत स्पेसिफिक होता है। फार्मेसी से आप दवाई लाते हो, फिर अभी 2 घंटा पहले खिलाया, खांसी नहीं कम रहा, चलो 5 ml फिर से खिला देते हैं, नहीं कम रहा 5 ml फिर से। ये सेम चीज़ है पैरासीटामॉल के साथ भी होता है, और ये सेम चीज़ कफ सिरप के साथ भी होता है। कोई भी बच्चों को अगर सिरप टाइप का डोज दे रहे हो, सिरप टाइप का दवाई दे रहे हो, उसका डोज बहुत इंपॉर्टेंट है। ओवर डोज होने से बच्चे में कॉम्प्लिकेशंस होते हैं। जो 12 साल से नीचे बच्चा, स्पेसिफिकली 5 साल से नीचे बच्चे, उन लोग के स्ट्रक्चर्स, उन लोग के लिवर, किडनी, ब्रेन अभी इतना मैच्योर नहीं हुआ है कि जो दवाई का स्ट्रेस एक बड़ा आदमी ले सकता है वो बच्चा ले सकता है। उसमें कॉम्प्लिकेशंस बहुत जल्दी से आते हैं। बच्चे, सबसे अच्छी बात बच्चों में ये होता है कि बच्चे बहुत जल्दी ठीक हो जाते हैं, उनका बॉडी ऐसे ही बना है, उनका मेटाबॉलिज्म बहुत फास्ट होता है, और वो बीमार भी पड़ते हैं और ठीक भी हो जाते हैं। थोड़ा टाइम दीजिए, बॉडी को टाइम दीजिए, बच्चे को समझने दीजिए, ठीक है बीमार हुआ हूँ, लेटा रहूँगा, कम खेलूँगा, पानी वानी पिलाइए, हाइड्रेशन मेंटेन रखिए, बुखार है तो कोल्ड स्पॉन्जिंग करिए माथा में, पेट में, बच्चा ऐसे ही ठीक हो जाए। खांसी के लिए जिंजर दीजिए, काला तुलसी बॉईल करके दीजिए, तुलसी का जो फ्लावर रहता है छोटे छोटा वो पानी में, गर्म पानी में अदरक के साथ बॉईल करके दीजिए। बहुत ज़्यादा गर्म पानी नहीं देना है, बच्चों में फिर डिहाइड्रेशन हो जाएगा, लिक्विड वाटर देना है, सब करिए। दवाई खाने का, और ये न्यूज़ अभी आया है, ये न्यूज़ पहले भी आता है कि दवाई का ओवरडोज से बच्चे को डेथ हो जा रहा है, ये सब हो रहा है, दवाई में टॉक्सिक मिला है, तो फटाक से दवाई नहीं देना। विदाउट मेडिकल सुपरविजन और विदाउट डॉक्टर प्रिस्क्रिप्शन बच्चों को, खास करके 5 साल के नीचे वाले बच्चों को दवाई नहीं देना है। और एक और गलती बहुत ज़्यादा करते हैं कि 5 साल के नीचे वाले बच्चे और को एंटीबायोटिक बुखार आया है, एंटीबायोटिक खरीद के लाके 1 गोली 2 गोली या 1 डोज 2 डोज सिरप में खिला दे, वो सब बिल्कुल नहीं करना है। बच्चा बहुत रेजिस्टेंट हो जाता है फिर एंटीबायोटिक के प्रति। 12 साल आते आते बच्चे में बहुत सारे एंटीबायोटिक काम करना बंद हो जाते हैं। और 1 साल से नीचे बच्चों को तो कुछ भी खुद से दवाई नहीं खिलाना है, और 6 महीने के कम बच्चों को तो पानी तक भी नहीं पिलाना है खुद से। उसका गला नहीं सूख रहा है, उसका अगर गला सूख रहा है, उसको डिहाइड्रेशन हो रहा है, उसको दूध पिलाइए। मम्मी, उसकी जो मम्मी है वो 6 1/2 आवर के बीच में 6 महीने से कम बच्चों को दूध पिलाइए। बच्चा माँ के दूध से ठीक हो जाता है। नेचर ने ऐसा ही बनाया है। अपने नेचर को ट्रस्ट करिए, हम इसी पृथ्वी में रहते हैं, हम एक दूसरे के साथ कनेक्ट करके ही जीते हैं। हम जितना भी सोच रहे हैं टेक्नोलॉजिकली एडवांस्ड है, वी आर लेस देन नेचर। से नेचर के साथ एडजस्टमेंट करिए। दवाई इतना ज़रूरी नहीं होता है जब तक चीज़ें सीवियर ना हो, और टाइम देने से हर चीज़ हील हो जाता है। फंगल इन्फेक्शन भी हील होता है और वायरल इन्फेक्शन भी हील होता है। टेक टाइम, टेक केयर, और खुद से दवाई मत लीजिए, कंसल्ट ए डॉक्टर ऑलवेज। थैंक यू।